हेलो स्टूडेंट, आज आपणे धोरण 10ના પાર્ટ 9 વિશે વાત કરીશું. સમકાલીન ભારતીય કળા. મુગલ સામ્રાજ્યનું પતન અને પ્રાચીન તેમજ મધ્યયુગની કળાની સમાપ્તિ પછી ભારતમાં બ્રિટિશ રાજમાં સમકાલીન ભારતીય કળાનો પ્રારંભ થયો. રાજા રવિવર્મા, અવનીન્દ્રનાથ ટેગોર, અમૃતા શેરગીલ, રવિન્દ્રનાથ ટેગોર તથા જૈમિની રાય સમકાલીન ભારતીય કળાના પ્રણેતા હતા. આ યુવાન કલાકારો પશ્ચિમી કળાના આંદોલનથી પરિચિત હતા, એટલે કે એમણે પશ્ચિમવાદ અપનાવ્યો હતો. જર્મન અભિવ્યક્તવાદ, ગનવાદ તેમજ અતિ યથાર્થવાદે, એટલે કે અભિવ્યક્તવાદ એટલે લાગણીઓને વ્યક્ત કરવી, ગનવાદ એટલે 3D પેઇન્ટિંગ, અને અતિ યથાર્થવાદ એટલે કે મોડર્ન આર્ટ, આ કલાકારોએ કળા પર અસર કરી છે. પરંતુ સાથે સાથે તેમની ભારતીય ઓળખાણ જાળવી રાખવાના પ્રયત્નો ચાલુ રહ્યા. આ કક્ષાએ પશ્ચિમી પદ્ધતિ તેમજ ભારતીય આધ્યાત્મવાદ ભારતીય કળાના મુખ્ય ભાવ રહ્યા. પશ્ચિમી પદ્ધતિ તેમજ સામગ્રીના ઉપયોગની સાથે સાથે તેમણે ભારતીય પદ્ધતિના પ્રયોગો પણ ચાલુ રાખ્યા. ઘણા બધા પ્રયોગો જેવા કે છાપકામ સાથે કર્યા, એટલે કે વુડકટ, એટલે કે લાકડાને કટ કરીને, પછી લિથોગ્રાફ, પછી ઇચિંગ એટલે ટેક્સચર મારવા, આમ બ્રશ ગમે તેમ ફેરવવો, અલગ અલગ ડિઝાઇનિંગના ટેક્સચર મારવા. કલકત્તા ગ્રુપના કલાકારો જેવા કે પ્રદોષ દાસ ગુપ્તા, પ્રાણ કિશન પાલ, નિરોધ મજમુનદાર, પરિતોષ સેન તેમજ અન્ય કલાકારોએ 1993માં તેમનું પહેલું પ્રદર્શન ગોઠવ્યું. તદુપરાંત 1947માં મુંબઈના પ્રગતિશીલ કલાકારો જેવા કે એફ એન સોજા, રજા, એમ એફ હુસેન, જે હમણાં જ એમનું નિધન થયું, એમ એફ હુસેનને તો તમે જાણતા જ હશો, કે એચ અરા વગેરે એમના કલાકૃતિનું પ્રદર્શન ગોઠવ્યું. એક બાજુ ઘણા કલાકારો પશ્ચિમી શૈલી સાથે કંઈક નવીન પ્રયોગો કરતા હતા, ત્યારે બીજી બાજુ ઘણા કલાકારો જેવા કે વિનોદ બિહારી મુખર્જી, રામ કિંકર વૈજ, સલોજ મુખર્જી જાપાની કળા તેમજ લોકકળા તરફ પોતાનો રસ દર્શાવતા હતા. બંગાળ વિચારધારા બે કલાકારો દેવી પ્રસાદ રાય ચૌધરી અને સરોદા ઉકીલે ભારતના ઉત્તર અને દક્ષિણ ભાગમાં આધુનિક કળાના આંદોલન શરૂ કરવામાં મહત્વપૂર્ણ ભૂમિકા ભજવી. ડીપી રાય ચૌધરીના શિષ્ય કેસી એસ પણીકર તેમજ શ્રીનિવાસ ચલુએ સમકાલીન કળામાં તેમનું મહત્વપૂર્ણ યોગદાન આપ્યું. આ બધા અલગ અલગ કલાકારોએ અલગ અલગ અભિવ્યક્તિ વ્યક્તિઓ રજૂ કરીને અલગ અલગ પોતાની જે ફિલ્ડ હોય તેમાં પોતાનું યોગદાન આપ્યું. હવે આવા જ કલાકારોમાંનું એક ચિત્ર વિશે વાત કરીશું આપણે. વમળ તે કૃષ્ણ રેડ્ડી નામના કલાકારે બનાવેલું છે. 1962માં 37.5 સેમી બાય 49.5 સેમીનું કદ છે એનું, અને તે કાગળ પર કોતરેલી આકૃતિ છે. છાપકામ ખૂબ જ લોકપ્રિય કળા છે. તેનો પશ્ચિમી કલાકારો ઘણા વર્ષોથી પ્રયોગ કરે છે, પણ ભારતીય કલાકારોમાં છાપકામની કળા પ્રત્યેની જે ધ્યાન અને રુચિ છે ને, એ 19મી સદીના અંતમાં જોવા મળી. ઘણા ભારતીય કલાકારોએ અંપલેખન, ડ્રાય પોઈન્ટ, તામ્રપત્ર લેખન, કાગળ પર કોતરેલી આકૃતિ, લિથોગ્રાફી, લિયોગ્રાફીનો પ્રયોગ કર્યો, પોતાના ચિત્રોમાં કર્યો. છાપકામનો મુખ્ય ફાયદો એ છે કે કોઈપણ ચિત્રની ગમે તેટલી નકલ મળી શકે છે. રાજા રવિ વર્માએ ચિત્રોની લોકપ્રિયતાનું કારણ આ જ હતું. તેમણે રંગીન શિલામુદ્ર પદ્ધતિ દ્વારા તેમના ચિત્રોની ઘણી બધી નકલ ઉપલબ્ધ કરી હતી. કૃષ્ણ રેડ્ડી તેમના સમયના સૌથી વધુ પ્રસિદ્ધ છાપકામના ચિત્રકાર માનવામાં આવે છે. તે કલાભવન, વિશ્વભારતી તેમજ શાંતિનિકેતનના વિદ્યાર્થી હતા. વમળ કૃષ્ણ રેડ્ડીના સૌથી વધુ પ્રસિદ્ધ કૃતિ છે. તેને કોતરવાની પદ્ધતિથી બનાવવામાં આવી છે. આ ઉપસાવવાની પદ્ધતિ એકદમ વિરુદ્ધ છે, કારણ કે પ્લેટની સપાટીને છાપતા નથી, પરંતુ ખોદેલા ભાગમાં શાહી ભરે છે. ચિત્રની રૂપરેખા તાંબા અથવા ઝીંકની પ્લેટ પર રેખાના સ્વરૂપમાં ઉપસી આવે છે. તેની ઉપરની શાહીનો પ્રયોગ થાય છે. ત્યારબાદ તેને કોઈ કઠણ પદાર્થથી ખોતરવામાં આવે છે. એક ભીના કાગળને પ્લેટ પર મૂકી મશીનથી દબાવવામાં આવે છે.
જેની લીધે તે આકૃતિ ઉપસી આવે છે. વામણ નામની ચિત્રની જે ડ્રોઈંગ છે એ ચિત્રકારે પરિચિત વસ્તુઓના નવા આકાર બનાવ્યા છે જે પછી અમૂર્ત સ્વરૂપમાં પરિવર્તિત થયા. આ ચિત્રમાં કલાકારનો મુખ્ય ઉદ્દેશ પ્રકૃતિની અસર દર્શાવવાનો હતો. ચિત્ર પ્રમાણે બધું જ અંતરિક્ષમય વમળમાં ખોવાઈ જાય છે. આ ચિત્રમાં વસ્તુઓના પ્રતિબિંબ જોઈ શકાતા નથી, તેમ છતાં જ ઘણા પ્રતિબિંબ જેવા કે તારા, ફૂલ તેમજ વાદળોને સ્પષ્ટ રીતે ઓળખવા મુશ્કેલ છે. કૃષ્ણ રેડ્ડી મૂર્તિકલાના શ્રેષ્ઠ અનુભવમાંથી ઉપસાવીને આ કૃતિનો અર્થ અને અસરને સમજવામાં મદદ કરી છે. તેમની આ જે કલાકૃતિ છે એ અદ્ભુત સૌંદર્યવાળી છે. આ કલાકૃતિ ડાયરેક્ટ કલરથી નથી દોરેલી, પીછી વડે એને કરેલી નથી, એને કાગળ પર કોતરીને એટલે કે એમ્બોઝ કરીને બનાવેલી છે. Hello students, welcome to Fine Art class and today we will discuss about modern painting whirlpool. तो जैसे कि हम modern paintings पढ़ रहे हैं और modern period हमारा start हो चुका है, modern period में हमने काफ़ी कुछ पढ़ लिया है, तो जो आज की हमारी painting है modern painting वो है whirlpool. तो आज की class में हम इसकी study करेंगे, इसके वैल्यू पॉइंट, इसके सब्जेक्ट मैटर एंड डिस्क्रिप्शन, इन सबको हम आज कवर करेंगे. सो लेट्स स्टार्ट. तो सबसे पहले हम करते हैं वैल्यू पॉइंट, जो कि मॉडर्न पेंटिंग है वर्लपूल. नेम वर्लपूल, आर्टिस्ट कृष्णा रेड्डी, पीरियड 1955 टू 1970, मीडियम इचिंग, कर्टसी नेशनल गैलरी ऑफ मॉडर्न आर्ट. एंड नाउ वी विल सी इट्स सब्जेक्ट मैटर. इट इज़ ए क्रिएशन ऑफ एन इमेज टर्बुलेंट वाटर कमिंग फ्रॉम ऑल साइड्स एंड क्लैशिंग टुगेदर टू फ्रॉम वर्लपूल एंड रिसीड इन टू स्पेस. तो ये जो पेंटिंग है इसके अगर सब्जेक्ट मैटर की बात करें तो इसमें क्या दिखाया गया है, इसमें जो है जिस तरह से इतनी सारी लहरें उठती हैं पानी में और वो लहरें जब आपस में टकराती हैं, आपस में टकरा के जो वर्लपूल बनता है, वर्लपूल क्या होता है, जो पानी जब उसमें काफ़ी सारे झाग होते हैं और वो गोल गोल घूम घूम के मतलब इस तरह से वो एक क्रिएटिविटी करता है, तो वो क्या होता है, वर्लपूल होता है. तो इस तरह से ये जो पेंटिंग बनाई गई है कि जब वाटर है, जब वो बहता है आपस में और बहने के बाद जब वो बहुत फ्लो में बहता है और वो आपस में टकरा करके क्या है, वो गोल गोल घूमता है, तो वहाँ पे वर्लपूल बन जाता है. तो इसी को बेस करके इस पेंटिंग को बनाया गया है जिसका नाम है वर्लपूल. तो चलिए अब देख लेते हैं इसका डिस्क्रिप्शन. वर्लिंग मोशन टू वाटर शोन बाय ए न्यू टेक्निक कॉल्ड विस्कोसिटी पेंटिंग. तो ये जो पेंटिंग है वर्लपूल, इसको इसमें क्या वाटर का मोशन इसमें दिखाया गया है और उसमें एक नई टेक्निक यूज़ की गई है जिसको बोलते हैं विस्कोसिटी पेंटिंग, यानी कि विस्कोसिटी टेक्निक में इस पेंटिंग को बनाया गया है. इन विस्कोसिटी पेंटिंग मल्टी कलर पेंटिंग इज डन बाय कंट्रोलिंग द थिकनेस ऑफ पेंट और इंक. अब विस्कोसिटी ये टेक्निक क्या होती है, इसमें क्या किया जाता है, तो चलिए उसके बारे में देख लेते हैं. इस पॉइंट में वही बताया गया है कि जैसे जब किसी पेंटिंग में जब पेंट को और इंक को जिस भी मीडियम को इनको यूज़ किया जाता है तो इनके थिकनेस पे कंट्रोल करना ही होता है विस्कोसिटी एक टेक्निक. यानी कि जब किसी पेंटिंग में हम पेंट और इंक वगैरह यूज़ करते हैं उसकी थिकनेस को कंट्रोल करना होता है विस्कोसिटी टेक्निक. ओके, तो ये टेक्निक इसमें यूज़ की गई है जो बहुत ही ब्यूटीफुल तरीके से ने इस पेंटिंग मतलब आर्टिस्ट ने इसको पेंट किया है और इसमें इतना बारीक वर्क किया है, लेकिन वो फिर भी क्या है, बिल्कुल क्लियरली दिखाई देता है. उसको देख के एकदम रियलिस्टिक फील आती है कि आर्टिस्ट ने किस तरीके से वर्लपूल का ये मतलब एक सीन बनाया है. पूल ऑफ वाटर विद वेव विच आर कमिंग टू वर्ड सेंटर एंड मीटिंग देयर. तो यहाँ पे आर्टिस्ट ने क्या दिखाने की कोशिश की है इसमें वर्लपूल पेंटिंग में, इसमें क्या है, जैसे कि जो दोनों तरफ से है, यानी कि जब सब सब ओर से जब वाटर का फ्लो मतलब एकदम सेंटर में आके रुकता है और पानी आपस में आके टकराता है,
तो जब वो आपस में मिलता है तो वहाँ पे जो वेव उठती हैं, यानी कि वहाँ पे जो गोल गोल जो वेव बनती हैं, वो क्या होता है, वही वर्लपूल होता है। इसमें वही दिखाया गया है कि पानी आपस में टकरा रहा है और वो जैसे कहीं चारों तरफ से जो बह के आ रहा है वो आपस में वहाँ पे आके मिल रहा है और वो जो है सेंटर में आके मिल जाता है, तो उसी से बनता है वर्लपूल। रिपल्स आर देयर इन बैकग्राउंड एंड फोरग्राउंड्स। तो इसमें क्या है, इस पेंटिंग में रिपल्स दिखाए गए हैं, यानी कि जो पानी की जो लहरें होती हैं उसको यहाँ पे दिखाया गया है, बहुत अच्छे तरीके से दिखाया आर्टिस्ट ने। देखिए जैसे कि रिपल्स की बात की गई है, तो यहाँ पे क्या है, छोटी छोटी लहरें, यानी कि धीमे धीमे लहरें उठती हैं पहले तो, और फिर क्या है, चारों तरफ से जब पानी इकट्ठा होके आता है और वो एकदम से आपस में टकराता है, और जब सारे के सारी लहरें आपस में मिलती हैं तो वहाँ क्या बन जाता है, वहाँ पे एक गोल गोल टाइप का जो है घूमने घुमावदार सा वहाँ पे एक झाग टाइप बन जाता है, जो कि वर्लपूल होता है, जो कि आर्टिस्ट ने इस पेंटिंग में बखूबी यहाँ पे दिखाने की कोशिश की है। देखिए आप देख भी सकते हैं कि इसमें क्या है, बड़े बड़े यहाँ पे जो है कहीं पे बड़े बड़े दिखाए गए हैं और कहीं पे छोटे छोटे इसको बूंदों टाइप को इकट्ठा करके आर्टिस्ट ने वर्लपूल को बनाया हुआ है। और रिपल्स की बात करें तो रिपल्स दिखाए गए हैं यहाँ पे बैक फोरग्राउंड एंड बैकग्राउंड में भी रिपल्स यहाँ पे दिखाए गए हैं। मूवमेंट ऑफ वाटर इज शोन बाय शेड्स ऑफ ब्लू एंड ग्रीन। और जो वाटर का जो मूवमेंट है, वाटर का जो फ्लो है, वो जो सब उसमें सीन में क्रिएट किया गया, यानी कि पेंटिंग में बनाया गया है, उसमें कौन सी शेड यूज़ की गई है, उसमें वाटर के फ्लो को बनाने में ब्लू एंड ग्रीन कलर का यूज़ किया गया है। कि जैसे कि आपने पेंटिंग में देखा भी है, मैंने अभी आपको दिखाया है, यहाँ पे देखिए इसमें क्या है, वाटर का जो मोशन है, यानी कि वाटर का जो फ्लो है, उसको दिखाने के लिए यहाँ पे आर्टिस्ट ने ब्लू एंड ग्रीन कलर का यूज़ किया गया है। आर्टिस्ट ने ब्लू एंड ग्रीन कलर का यहाँ पे यूज़ किया है, जिसको आप बखूबी देख सकते हैं पेंटिंग में। अब कलर स्कीम की बात करें तो यहाँ पे शेड ऑफ ब्लू एंड ग्रीन यूज टू क्रिएट इन इम्प्रेशन ऑफ वाटर। तो वही लाइन आ जाती है यहाँ पे भी कि जो वाटर का जो इम्प्रेशन है उसको क्रिएट किस तरीके से किया गया है, कौन से कलर के थ्रू किया गया है। तो यहाँ पे जो कलर यूज़ किया गया है वही लाइन है यहाँ पे भी कि यहाँ पे वाटर के जो मोशन को, यानी कि उसके फ्लो को दिखाने के लिए यहाँ पे ग्रीन एंड ब्लू कलर का यूज़ किया गया। ब्लैक एंड वाइट कलर इज आल्सो यूज टू शो द रिपल इफेक्ट। और ब्लैक और वाइट कलर को, ब्लैक और वाइट कलर का भी यूज़ किया गया है रिपल के इफेक्ट को दिखाने के लिए। जैसे कि अभी आपने देखा इस पेंटिंग को, और आर्टिस्ट ने जो कमलेश, यानी कि जो कमलेश दत्त जी हैं, जो कृष्णा पांडे हैं, जो इसके आर्टिस्ट हैं, उसने बहुत ही अच्छी इस पेंटिंग को बनाया है, जैसे कि आप देख भी सकते हैं ये पेंटिंग। और इसके वनवास क्वेश्चन आपको इसी तरीके से कर लेने हैं। देखिए यहाँ पे जो है नेम क्या है, वर्लपूल है, और जो कृष्णा आर्टिस्ट कौन है वर्लपूल पेंटिंग के, तो कृष्णा रेड्डी। अब कृष्णा रेड्डी के द्वारा जो मॉडर्न पेंटिंग बनाई गई है उसका नाम बताइए, तो इस तरह से भी आ सकता है तो वर्लपूल। एंड पीरियड की अगर बात करें तो व्हाट इज़ द पीरियड ऑफ मतलब कृष्णा रेड्डीज पेंटिंग, तो कृष्णा रेड्डी ने जो पेंटिंग बनाई है उसका पीरियड बताना है आपको, तो 1955 टू 1970। ओके एंड मीडियम, देखिए इसका मीडियम सबसे डिफरेंट है, तो मीडियम तो आपको याद रहेगा ही वर्लपूल का, क्योंकि इसको इचिंग के थ्रू बनाया गया है, इसका मीडियम है इचिंग, ठीक है। एंड कर्टसी तो नेशनल गैलरी ऑफ मॉडर्न आर्ट। तो इस तरह से ये कंप्लीट हो जाती है आपकी वर्लपूल पेंटिंग, जिसका कि मीडियम है इचिंग, और ये बहुत ही अच्छी पेंटिंग बनाई है कृष्णा रेड्डी ने। ओके।